ये बिरयानी वाला जा रहा होता है। तभी ये दोनों अपने पिता को बोलते हैं, पापा मुझे बिरयानी खाना है। तभी इसका पापा बोलता है, ठीक है आओ मेरे साथ, और अपने साथ लेकर जाते हैं। और बिरयानी वाला को बोलते हैं, पहले मुझे टेस्ट कराओ। तो ये बिरयानी वाला इसे टेस्ट करने के लिए थोड़ा बिरयानी देता है। तो ये टेस्ट करते हैं तो अच्छा होता है। तो ये 3 प्लेट बिरयानी देने को बोलते हैं। तो पहला प्लेट इनके पिताजी लेते हैं और बोलते हैं, बगल के रूम बैठ के खाने जा रहा हूँ। और दूसरा प्लेट भी लेकर वही खाने चला जाता है। और तीसरा प्लेट लेकर दुकान के पास खाने लगता है और खाकर बोलता है, पिताजी से पैसे लेकर आ रहा हूँ। और ये अपने पिताजी के पास चला जाता है और वहाँ से ये लोग भाग जाते हैं। तभी ये दुकान वाला को शक होता है। ये उस घर में देखने के लिए जाते हैं। तभी वहाँ कोई नहीं होता है। तभी ये दुकान वाला वहीं पर टेंशन से गिर जाता है।